एनिमल स्पार्टन्स के और भी वीडियोस देखने के लिए एनिमल स्पार्टन्स को सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद अगर आपको इनकी कोई भी लेटेस्ट वीडियो मिस नहीं करना है तो प्लीज़ बेल आइकन को प्रेस करिए। भाई तो आप हमें अभी कौन सी ब्रीड बता रहे हैं? कश्मीरी बता रहा हूँ आपको। तो माशाल्लाह ये इनका कश्मीरी ब्रीड है और बहुत ही खूबसूरत अच्छी लेंथ वाला आप लोग इसकी जो स्किन की लेंथ देख सकते हो। भाई आपने ये कितने टाइम पहले लिए बकरा? तो लेके मुझे 6-7 महीना हो गया। 6-7 महीना। अभी कितने वेट पर रहेगा? ये 70 to 75 के 70 to 75 kg एंड माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त चीज़ है। और अभी क्या देने का इरादा है इसको? जी, इसको अभी सेल करना है। माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। अभी कितने दांत पर जानी चाहिए? 6 दांत पर है। 6 दांत पर है। एंड अगर किसी को लेना रहेगा ये बकरा तो कैसे ले सकते हैं? मतलब यहाँ पर आकर लेना पड़ेगा या फिर ट्रांसपोर्ट वगैरह? अब बॉम्बे रहेगा अगर तो बॉम्बे में हम लोग खुद दिलवा देंगे। अच्छा, आउट ऑफ बॉम्बे है तो उनको इस बार कॉन्टैक्ट करके जैसे भी फिर अच्छा। तो अगर आउटपुट है तो मतलब फ़ोन करके बाद पूछना कॉल करके कंफर्मेशन ले लेंगे। अब कितना दूर है उस पर डिपेंड करता है। तो जैसे बैंगलोर वगैरह रहा तो उतना दूर हम लोग नहीं करेंगे। महाराष्ट्र के नज़दीक है तो हम लोग कोशिश करेंगे। तो मैं अगर अभी किसी को ये बकरा लेने में इंटरेस्टेड हो आप अपना नंबर बता सकते हैं जिस पे कॉल या व्हाट्सएप रहेगा? 7506 ओके 96 96 7979। 7979। तो ये इनका कश्मीरी ब्रीड है। अभी ये फिलहाल 6 दांत पर है एंड इसका जैसे वेट बताया 72 से 75 kg है ना भाई? जी। एंड माशाल्लाह बहुत अच्छी ब्रीड है। आप इसकी डाइट वगैरह बता सकते हो मतलब किस तरीके से इसको प्रिपेयर वगैरह करते हैं? भाई ये नॉर्मली गेहूँ जौ मकई और हरी पत्ती खाता है। अच्छा, बाकी दिन में 2 टाइम पत्ता बांधते हैं, उसको पत्ता खाता है, बड़का पत्ता गुलेर का पत्ता। ओके। तो इसके अपने अलावा फार्म हम के लोग बारे में उसको अंडा वगैरह खिला दे ताकत के लिए। अच्छा माशाल्लाह। तो जैसे कि है इसकी मतलब तैयारी आप लोग देख सकते हैं बहुत सही तरीके से प्रिपेयर किया हुआ, बहुत प्यार से पाला हुआ बकरा माशाल्लाह। तो आप लोग इसकी जो डाइट वगैरह समझ सकते हैं एंड काफ़ी अच्छे वेट पर है एंड कश्मीरी ब्रीड है ना भाई? जी। तो ये है इनका। भाई अपने फार्म के बारे में कुछ बताना चाहोगे? मेरे पे टोटल कितने बकरे हैं? एक्चुअली अपना प्रॉपर फार्म नहीं है, हमारी एक जगह हम लोग वहाँ पर सेटअप रखे पाल रहे हैं, शौक के हिसाब से पाल रहे हैं। कोई बिजनेस नहीं है फिलहाल तो हमारा कोई बड़ा, ये शौक है। शौक के हिसाब से अच्छे यूनिक बकरे लाते हैं, उसको पालते हैं, तैयार करते हैं, बेचते हैं। जी भाई माशाल्लाह मैंने आपके और भी बहुत सारे बकरे देखा हूँ और भी आगे और बकरे देखने को मिलेंगे हमें यहाँ पर डी फार्म पर। तो इनका सानेन आपके जो सबसे फेवरेट ब्रीड कौन सी रहेगी भाई? मतलब भाई मेरी फेवरेट ब्रीड तो ऐसा देखोगे तो आप सानियन है, सानियन। फर्स्ट चॉइस सानियन। क्यों भाई ऐसा सानेन ही क्यों? इसमें तो कुछ सानियन हर चीज़ में आगे, अच्छा जैसे कि जैसे कि वेट में, एग्रेशन में, लड़ने में, तो अच्छा खासा वेट पकड़ लेता माशाल्लाह। आप लोग उसको तैयारी भी लोग बोलते हैं कि सानियन बनते नहीं, लेकिन हमारे यहाँ तो सानियन। जी माशाल्लाह मैंने आपके सभी बकरे देखा और अभी इंशाल्लाह आगे भी इनकी और जो लॉन्चिंग होने वाली अलग अलग सानियन ब्रीड की। बाकी कश्मीरी भी आप लोग देख सकते हैं अच्छा खासा वेट को इन लोग प्रिपेयर किया हुआ है। तो आपकी जो फेवरेट ब्रीड है वो सानियन है सानियन है। और उसके अलावा कोई दूसरी ब्रीड? सानियन के बाद हमारा सेकंड चॉइस है कश्मीरी, बोर, बरबरा। कश्मीरी तो सब ऑलमोस्ट फाइटर बकरे में ही इंटरेस्ट करना है। सिर्फ फाइटर बकरे में जो मतलब दिखने में थोड़ा एग्रेशन एग्रेसिव बकरे वगैरह, चाहिए। तो ऐसा एकदम हैवी वेट वाले बकरे नहीं जैसे अपना वो सोजत बोलते हैं फिर कोटा हो गया? नहीं, वो सब हम लोग इंशाल्लाह जिस दिन बड़ा फार्म डालेंगे वो सब चीज़ें वहाँ तैयार करेंगे। अभी जैसे क्योंकि कि मैं इनके आपकी- बीच में वो बकरे रखना लायक नहीं है। नहीं ये फाइटर भी ज़्यादा है तो उसकी उस हिसाब से। तो माशाल्लाह इनकी जो फेवरेट ब्रीड है सबसे पहले सानेन और कश्मीरी, तो दोनों ही वहाँ बहुत सही तरीके से प्रिपेयर किया हुआ है एंड इनका जो डाइट का प्लान वगैरह सब आप समझ सकते हैं। तो ये फॉर सेल के लिए अवेलेबल है। इनका नंबर भी आप लोग की स्क्रीन पर है एंड माशाल्लाह अगर जिस किसी को भी लेना रहेगा मुंबई में आप लोग यहाँ से मतलब करा सकते हैं ट्रांसफर। हाँ। और मुंबई के अगर बाहर रहेगा, अगर किसी को यहाँ से लेना है, बेंगलोर वगैरह कुछ हो गया, तो इंशाल्लाह आप लोग कांटेक्ट करके मालूम कर सकते हैं। दानिश भाई आप लोगों को डिटेल्स देंगे। तो दानिश भाई बहुत बहुत शुक्रिया हमें कश्मीरी बकरा बताने के लिए। अस्सलाम वालेकुम।